हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। आज हम बनाने जा रहे हैं ईयरफोन को रिपेयर करेंगे। ये देखिए, जो लास्ट वाला जो कट है ये हमारा माइक का है और उससे बीच वाला ये ग्राउंड का है, नीचे के दो लेफ़्ट राइट के हैं। मल्टीमीटर से चेक करके आप पता लगा सकते हैं। ये हमने इसको खोल दिया है और इसमें देख सकते हैं आप कोई न कोई मिस्टेक ज़रूर है। हाँ, ये रही। देखिए, ये जो रेड वाली तार है ये हमारी टूट चुकी है। मतलब जो राउंड होता है ना, उसकी वजह से ये राउंड हो के ये हमारी तार टूट चुकी है। ये देखिए, ये जगह यहाँ पुश बटन के यहाँ एक साइड यहाँ से हमें ये वायर जो टूटी हुई है ये हमें कनेक्ट करनी है। इसको हम अच्छे तरीके से सोल्डर करेंगे। इसको ऊपर पेंट लगा हुआ था, इसलिए हम इस पेंट को जलाएंगे और इसे साफ़ करेंगे। हम माचिस की मदद से इसे मैंने ऊपर से जला दिया है, उसे साफ़ करके और इसके ऊपर हीट सिंक पेस्ट लगाकर सोल्डिंग करेंगे। आप मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हैं अगर आपकी और कोई वायर टूटी हुई हो तो। ये देखिए, हम यहाँ से देखिए यहाँ पे बीप की आवाज़ आ रही है, इसका मतलब हमारी ये माइक की वायर जो थी वो वहाँ से टूट चुकी थी, इसलिए हम इस वायर को हम सोल्ड करेंगे। अब हम इस वायर को सोल्ड करेंगे। यहाँ पे ये थोड़ा ये पेस्ट लगा रहा हूँ, ये सोल्डरिंग पेस्ट, उसकी हेल्प से हमारी सोल्डरिंग अच्छी होगी। ये मेरा आयरन सोल्डर से मैं इसे सोल्ड कर देता हूँ। यहाँ पे ये हमारा अच्छी तरह सोल्ड हो चुकी है और इसे हम ये देखिए अच्छी तरह सोल्ड हो चुकी है और इसे हम फेविक्विक की मदद से नीचे वाला जो पोर्शन है उसको सेट करके इसको हम बंद कर देते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और मेरा चैनल पे वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, फिर मिलेंगे एक अगली वीडियो में।